जुकाम नज़ला खांसी में अदरक घिस के उसकी 10-12 बूंद, 2 चम्मच शहद और 1 चुटकी काली मिर्च, अगर उसमें आप हल्का सा सेंधा नमक या मुलेठी डाल लेते हैं तो वो अमृत है। अगर आपने मुलेठी डाल ली तो वो अमृत है। इन चारों चीज़ों को डालने के बाद उसे दिन में 5-6 बार चाट लो, 2 दिन में आराम मिल जाएगा। जितना है जल्दी एलोपैथी में मिलता है, उपयोग करो, बहुत फायदा होगा। अभी दूसरा उपाय कल बताऊंगा बुखार वगैरह के लिए।